ये एक ऐसा प्लेन है जो बिना इंजन, बिना फ्यूल के ही हवा में उड़ता रहता है। और कमाल की बात ये है कि ऊपर जाने के बाद ये गिरता भी नहीं है। लेकिन कैसे? चलो बताता हूँ। दरअसल इसको कहते हैं ग्लाइडर एयरक्राफ्ट, जो एक बार ऊपर जाने के बाद घंटों तक हवा में उड़ता रहता है। क्योंकि इसमें इंजन नहीं है, इसीलिए यह खुद से टेक ऑफ नहीं करता। इसके लिए इसे धकेल कर या किसी रस्सी से गाड़ी या प्लेन से बांधकर उड़ाया जाता है। फिर यह अपने लंबे पंखों की हेल्प से हवा में उड़ने लगता है। लेकिन यह नीचे क्यों नहीं गिरता? जानने से पहले अगर तुम कोई पायलट नहीं हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये नीचे इसलिए नहीं गिरता क्योंकि ये ऊपर की गर्म हवा यानी थर्मस को पकड़ लेता है और गर्म हवा ही इसे ऊपर उड़ाती रहती है।